आज हम सीखेंगे सैमसंग J5 पर ऑन नहीं हो रहा है तो उसे कैसे रिपेयर करना है। तो मेरे पास अभी यहाँ पे एक J5 का मोबाइल है सैमसंग। तो इसकी प्रॉब्लम क्या है, चार्जर लगाने पर चार्ज तो होता है लेकिन ऑन नहीं हो रहा है। तो इस कंडीशन पे हमें क्या क्या चेक करना है और कैसे रिपेयर करना है वो इस वीडियो में हम सीखते हैं। तो देखो यहाँ पे अभी ये दिखा रहा है 74% लगभग ये चार्ज है इसकी बैटरी, और ये ऑन ऑफ वाले बटन दबाने पे ऑन नहीं हो रहा है। ये ऑन ऑफ वाले बटन दबा रहे हैं, ऑन नहीं हो रहा है ये। तो इस कंडीशन पे हमें क्या करना रहेगा कि मोबाइल के अंदर पावर तो जा रहा है, तो अब हम क्या चेक करेंगे इसकी ऑन ऑफ की कि बटन का पट्टा तो या ये सच तो नहीं गड़बड़ है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको ओपन कर लेते हैं। अब इसको सिंपली ओपन कर लेते हैं। तो ये वाली हम यहाँ पे जो बटन लगी है इसको निकालना है, कॉक। इसके बाद ये डिस्प्ले को, पट्टा को यहाँ से अलग करना है। अलग कर लिया। इसके बाद इसको सिंपली यहाँ से हम इस तरीके से आगे की कॉम्बो निकाल लेते हैं। आप ओपनर का भी यूज़ कर सकते हो यहाँ पे इसको निकालने के लिए। कैमरा को बाहर निकाल लो। अब हम ये बोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। तो इसकी ऑन ऑफ स्विच कहाँ पे है, इस वाले मोबाइल पे ये है। यहाँ पे ये वाली बटन यहाँ पे है, तो ये वाला जो स्विच होगा ये ऑन ऑफ वाला होगा जाके। ओके, तो इसके भी हम टेस्टिंग करते हैं ये हमारा स्विच सही है या नहीं है। तो हम चेक करते हैं ऑन ऑफ वाली बटन पे। मल्टीमीटर को हमने यहाँ पे सेट किया बजर रेंज पे। अब हमने एक प्रॉब लगाई रेड वाली माइनस पे, और एक प्रॉब हमने यहाँ पे लगा दी माइनस पे। तो माइनस बता रहा है कि इसके बाद दूसरी वाली पेन भी माइनस है। तीसरी वाली पे क्या, यहाँ पे वैल्यू आ रही है, मतलब कि ऑन ऑफ बटन पे वैल्यू तो आ रही है। बट अगर इस बटन को दबाएंगे तो ये माइनस करना चाहिए। तो दबाने पे क्या हो रहा है, माइनस नहीं हो रहा। तो मतलब कि ये स्विच हमारा गड़बड़ कर रहा है। ये स्विच हमारा गड़बड़ कर रहा है। तो इस स्विच को अगर हम बदल देते हैं तो हमारा मोबाइल ऑन हो जाएगा, क्योंकि इस यहाँ के पॉइंट पे तो वैल्यू आ रही है। जो बटन का वो पॉइंट है और हम स्विच के पॉइंट पे तो वैल्यू आ रही है, लेकिन ये बटन वर्क नहीं कर रही है। ओके, तो अब हम इस स्विच को चेंज करेंगे तब ये वर्क करने लगेगा। या फिर हम इसी को रिपेयर कर सकते हैं, देखते हैं क्या है। इस किसी ऑन ऑफ स्विच को सोल्ड कर लेते हैं एक बार। ध्यान ये देना है कि जो प्लस वाला पॉइंट है गलती से माइनस ना सोल्ड हो जाए।
अब चेक कर लेते हैं। वैल्यू आ गई। हम क्या करेंगे, स्विच दबा के देखेंगे। वर्किंग कंडीशन पे है, स्विच दबाने पे GND हो रही, मतलब कि ऑन ऑफ स्विच क्लियर है। ओके, अब हम इसको चेक करते हैं। यहाँ पे ये देखना पट्टा ये कनेक्ट हो गया कैमरे का और ये डिस्प्ले। ओके, और ये ऑन हो गया। ओके, तो इस तरीके से हमने देखा कि डेड सैमसंग